गाड़ी में बैड साउंड की बहुत बड़ी वजह ये कैटलिटिक कन्वर्टर का अंदर से डैमेज हो जाना या निकाल देना। आपकी गाड़ी का बैड साउंड आ रहा है तो आपने चेक करना है कैटलिटिक कन्वर्टर फिल्टर इसके अंदर मौजूद है कि नहीं। अगर इसके अंदर से किसी ने निकाल लिया या ये टूट गया तो आपको ये चेंज करना पड़ेगा और अच्छी क्वालिटी में आपको कैटलिटिक कन्वर्टर हमसे मिल जाएगा। आप अपनी गाड़ी को कैटलिटिक कन्वर्टर लगा के अपनी गाड़ी का बैड साउंड क्लियर कर सकते हैं। अक्सर दोस्त का ये कंप्लेन है कि हमारी गाड़ी जो है चलती हुई उसका बहुत ज्यादा बैड साउंड आता है। तो बैड साउंड आने की जो मेन वजह आजकल गाड़ियों के अंदर से कैटलिटिक कन्वर्टर का बेदर्दी से निकाल देना। तो ये कैटलिटिक कन्वर्टर अपनी गाड़ी को लगा के अपनी गाड़ी का बैड साउंड ठीक कर सकते हैं और अपनी गाड़ी के कैटलिटिक कन्वर्टर की आप खुद ही हिफाजत करेंगे। अल शीब ऑटो केयर। अल्लाह हाफिज।